इसमें नियम बने, लेकिन एक भी नियम जमीन पर लागू नहीं है। पैसा कानून लागू करने के लिए मोबिलाइजर की भर्ती की है, मोबिलाइजर को भी टाइम पर वेतन नहीं मिलता, वेतन देता 4,000 रुपया प्रति माह। इनको वेतन बढ़ाना चाहिए मोबिलाइजर को। और पैसा कानून के जितने भी नियम बने हैं सारे नियम जमीन पर लागू करने के लिए हम लोग को कुछ करना चाहिए। अभी हमारे सीनियर एमएलए साहब ने बताया कि पंचायत खुद ही, मतलब गांव जो है ग्राम सभा उसका मालिक है, पूरे गांव के जितने भी सोर्सेस है, संसाधन है। एक ट्रॉली रेत नहीं उठा सकता ग्राम पंचायत, सरपंच सचिव एक ट्रॉली रेत तक नहीं उठा सकता है अपने पंचायत से। और ग्राम पंचायत में जितने भी ये खदानें होती है, उन खदानों का एक भी रुपया ग्राम सभा को या ग्राम पंचायत को रेवेन्यू के रूप में नहीं दिया जा रहा, जबकि पैसा कानून के तहत ग्राम सभा को दिया जाना चाहिए, ग्राम पंचायत को राजस्व दिया जाना चाहिए। और सभापति महोदय, मैं माननीय वित्त मंत्री जी का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, पिछले कई सालों से आउटसोर्स के माध्यम से कर्मचारियों की भर्ती की जा रही है। इसमें जो कर्मचारी ये भी स्थायी नहीं होते हैं और जो कंपनी के मालिक होते हैं, बड़े इनके कंपनी के अधिकारी, ये मर्जी पड़े तब आउटसोर्स के कर्मचारी को बंद कर देते, उसको नौकरी से निकाल देते हैं। कर्मचारी की नौकरी भी स्थायी नहीं, उसका कोई सुरक्षित नहीं उसका भविष्य। तो मेरा यह मांग है इस बजट सत्र पर कि आउटसोर्स पर जितने भी कर्मचारी आज की तारीख में काम कर रहे हैं उन सबको नियमित किया जाए, और आज के बाद में जितनी भी कंपनी से जो आउटसोर्स पर कर्मचारी देती है सारे आउटसोर्स की कंपनीज को बंद कर दिया जाए। जब भी लगे जरूरत लगे सरकार को कर्मचारी भर्ती करने की, तो सरकार अपने तरीके से स्थायी तरीके से कर्मचारियों की भर्ती करे, परमानेंट तरीके से भर्ती करे।